करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, आज हम आए हुए हैं अब्दुल्ला गार्डन। यहाँ पे एक बिजली का इन्वर्टर लगा हुआ है लिफ्ट के ऊपर, और हमारी जो मोटर है लिफ्ट की वो 7.5 किलोवाट की है, 1410 RPM की है। अभी इसमें एक इशू आ रहा है, इसको भी हम चला के देखते हैं। और ये हम चलाते हैं इसको। ये अगर सुनाई दे आपको तो इसमें एक साउंड आ रहा है, इस साउंड को हम खत्म करने की कोशिश करते हैं और इसको चलाते हैं। सेव कर। अच्छा, अभी हमने इसके जो है ना पैरामीटर कर दिए हैं। ये इसको हमने वेक्टर मोड के ऊपर चलाया है और इसको अब चला के देखते हैं कि ये क्या रिजल्ट देती है। पहले हम इसको मैनुअल करते हैं और इसको चलाते हैं। ये देखें, अब इसमें जो पहले शोर आ रहा था वो ख़त्म हो गया और इसको हमने जो है ना मामले को कवर कर लिया। इसमें जो है इनकोडर है, अब ये वेक्टर मोड में आने के बाद ये इनकोडर को लेना इसने स्टार्ट कर दिया और ये इसकी देखें गूंज भी जो है ख़त्म हो गई है। अभी हम इसको ऑटो पे कर देते हैं। और अभी देखें इसमें ये हाई स्पीड के ऊपर भी इसमें किसी किस्म का शोर नहीं आ रहा है इसमें। और ये जो हमारा मामला है ये कवर हो गया। अभी हम इसको देखते हैं, इसमें फिजिकली इसमें एंटर होते हैं और चेक करते हैं कि क्या रिजल्ट आ रहा है। अभी ये हमने ऊपर की कॉल लगा दी, ये आपके सामने यहाँ से लिफ्ट आपको ऊपर आती हुई दिखाई देगी। अभी ये नीचे से स्टार्ट हुई आना, ये फ्लोर यहाँ पे नजर आएंगे आपको। ये फर्स्ट फ्लोर आ गई और ये लिफ्ट भी आ गई सेकंड फ्लोर पे। आ जाए, चलते हैं और देखते हैं। अभी हम नीचे ग्राउंड फ्लोर की कॉल लगाएंगे और इसको फिजिकली चेक करेंगे। ये देखेंगे नीचे जाने का एरो आ रहा है नीचे। इसमें देखें जरा भी वाइब्रेशन नहीं है, फुल स्मूथ लिफ्ट चल रही है। और लिफ्ट के अंदर यही एक खसूसियात होती है कि लिफ्ट जो है स्मूथ चलती है। अभी ये ग्राउंड फ्लोर पे आ गए हैं। अभी हम दोबारा ऊपर जाते हैं सेकंड फ्लोर पे और इसको देखते हैं। कई बार ऐसा होता है कि नीचे जब लिफ्ट जा रही होती है उस टाइम तो सही चलती है, लेकिन ऊपर जाती है तो उसमें वाइब्रेशन होती है। तो एक इन्वर्टर जो है उसको जब अच्छे से उसके पैरामीटर कर दिए जाए तो ये सारे फॉल्ट जो रिजॉल्व हो जाते हैं। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह इसके जो हमने पैरामीटर किए हैं बहुत स्मूथ लिफ्ट चल रही है और इसको हमने फिजिकली टेस्ट भी कर लिया है। ये हम सेकंड फ्लोर पे दोबारा आ गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी, दुआओं में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज।